हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टडी फॉर सक्सेस 28 में। और आज हम पढ़ेंगे करंट अफेयर जनवरी 2021 से। आपको पता ही होगा लगभग सभी एग्ज़ाम डेट आ चुकी हैं। हरियाणा पुलिस सब इंस्पेक्टर, ग्राम सचिव वगैरह, तो इन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाते हैं करंट अफेयर के। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में गुलाम मुस्तफ़ा खान का निधन हो गया, वे क्या थे? कई बार एसएससी में पूछ लिया जाता है कि जिनका भी निधन होता है या कि भाई किस क्षेत्र से संबंधित है, तो इनका संबंध था हिंदुस्तान शास्त्रीय संगीतकार। गुलाम मुस्तफ़ा खान का निधन हो गया, वे क्या थे? हिंदुस्तान शास्त्रीय संगीतकार से उनका संबंध था। किसे मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया है? तो कर्नल संतोष बाबू कर्नल हैं ये, जो मरणोपरांत इन्हें महावीर चक्र दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के सबसे बड़े मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना किस राज्य में हो रही है? तो ये गुजरात राज्य में सबसे बड़े मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना की जा रही है। हाल ही में चर्चा में रही जुकू घाटी कहाँ पर है? तो ये नागालैंड में स्थित है। भारत में सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। सेल यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष क्या हैं? तो शोभा मंडल, ये पहली महिला अध्यक्ष है इनकी, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है? वासुकी। इसकी लंबाई कितनी है? 3.5 किलोमीटर। इससे पहले कौन सी थी? इससे पहले शेषनाग जो ट्रेन थी वो सबसे बड़ी ट्रेन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय स्थापित किया जा रहा है कहाँ पर? केरल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के तहत बड़े राज्यों की सूची में प्रथम स्थान कौन से राज्य का है? तो कर्नाटक राज्य का प्रथम स्थान है। अगर ये पूछ लिया जाए कि उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्य में प्रथम स्थान कौन सा है, तो हिमाचल प्रदेश। और अगर केंद्र शासित की बात करें तो केंद्र शासित एवं शहरी राज्य कौन सा है? तो दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा पानी प्रतियोगिता सोलर प्लांट स्थापित कहाँ पर हो रहा है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 72वें गणतंत्र दिवस परेड में किस देश की सैन्य टुकड़ी में परेड में भाग लिया था? तो ये बांग्लादेश ने भाग लिया था 72वें गणतंत्र दिवस परेड में। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट 2021 जारी की, बतौर प्रवासी भारत के सबसे ज़्यादा लोग किस देश में रहे हैं हाल ही में? तो ये संयुक्त अरब अमीरात में भारत के सबसे ज़्यादा लोग इस देश में रह रहे हैं। मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा स्टार्ट की गई है। लॉन्च पैड स्कीम कौन से राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य द्वारा स्टार्ट की गई है। किस देश ने फ्लाई बिग नामक नई एयरलाइन शुरू की है? तो ये अपने भारत देश ने फ्लाई बिग नामक एयरलाइन की शुरुआत की गई है। इंस्टाग्राम पर 25 करोड़ फॉलोअर्स पाने वाले विश्व के पहले व्यक्ति क्रिस्टियानो रोनाल्डो बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला इंडोर स्काई पार्क कहाँ पर खुलेगा? तो ये हिमाचल प्रदेश में खुलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीआईएसएफ का महानिदेशक तो हाल ही में नियुक्त किए गए हैं, ये सुबोध कुमार जायसवाल सीआईएसएफ के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। भारत के पहले कोविड-19 वैक्सीन प्राप्तकर्ता कौन बने? ये मनीष कुमार है, जिनको सबसे पहले कोविड-19 वैक्सीन लगी है, ये मनीष कुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू कौन से राज्य ने की है? तो ये केरल राज्य द्वारा शुरू की गई है। हाल ही में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का नया अध्यक्ष कौन बनाया गया? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाए गए हैं। किस शहर में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो ये झांसी शहर में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। भाई ये जो दिवस के क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, और ये एचएसएससी में तो बहुत बार पूछे जाते हैं कि ये दिवस कौन से दिन मनाया जाता है, तो इसलिए इसको ये ज़्यादा सीरियस होकर इनको याद कीजिए। स्वतंत्रता सेनानी गोविंद वल्लभ पंत की प्रतिमा चर्चा में रही, तो गोविंद पंत किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे? तो ये पहले मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश राज्य के। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? 85वां स्थान है। और अगर पहला स्थान पूछ लिया जाए तो जापान इसमें प्रथम स्थान है। किसने डिजिटल भुगतान सूचकांक शुरू किया है? तो ये अपने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आरबीआई ने डिजिटल भुगतान सूचकांक को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो ये पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की घोषणा हाल ही में की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया रेलवे और एसएससी के लिए ज़्यादातर। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो न्यायमूर्ति पंकज मित्तल को जम्मू कश्मीर और लद्दाख का उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है।
तेलंगाना के मुख्य न्यायाधीश तो हेमा कोहली तेलंगाना के मुख्य न्यायाधीश हैं। और उड़ीसा के मुख्य न्यायाधीश हैं एस मुरलीधर, हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। पुस्तक बाई मैनी ए हैप्पी एक्सीडेंट रिकलेक्शन ऑफ ए लाइफ, लेखक हामिद अंसारी, ये उपराष्ट्रपति रह चुके हैं अपने, पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। तो ये पुस्तक के क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एचएसएससी में कई बार पूछे गए हैं। वर्तमान में अगर ये पूछ ली जाए वर्तमान में उच्च न्यायालय कितने, तो 25 उच्च न्यायालय वर्तमान में। अवार्ड की बात कर लेते हैं। गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसको मिला है? इनटू द डार्कनेस को गोल्डन पीकॉक अवार्ड दिया गया है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी संबंधित है क्रिकेट से। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? तमिलनाडु ने जीती है। और इसका उपविजेता की बात करें तो वडोदरा। एलआईसी का प्रबंध महानिदेशक कौन, एमडी कौन नियुक्त किए गए हैं? सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया। अगर एलआईसी की स्थापना पूछ ली जाए तो 1 सितंबर 1956 को एलआईसी की स्थापना की गई थी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। संपन्न 2020 और 21 बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी किसने जीती है? तो ये भारत ने जीत ली है। हाल ही में रेलवे बोर्ड का नया चेयरमैन कौन है? तो सुनीत शर्मा रेलवे बोर्ड का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। भारत का 67वां ग्रैंड मास्टर लियोन मेंडोका, जो गोवा से संबंधित है, 67वां ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। गणतंत्र दिवस 2021 में प्रथम स्थान झांकी कौन से राज्य को दी गई है? तो ये उत्तर प्रदेश के राज्य के राम मंदिर को प्रथम स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रतले पनबिजली परियोजना हाल ही में चर्चा में रही, किस नदी पर निर्मित की जा रही है? तो ये चिनाब नदी पर निर्मित की जा रही है और चिनाब नदी जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक फ्लाइंग ब्लाइंड इंडियाज क्वेस्ट फॉर ग्लोबल लीडरशिप नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मोहम्मद जीशान इस पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीसी के 33वां महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये तरुण कुमार आइच को 33वां महानिदेशक नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है 10 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने 6 जनवरी को किसान कल्याण मिशन लॉन्च किया गया है? तो उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा यह किसान कल्याण मिशन योजना को लॉन्च किया गया है। कोविड-19 महामारी के कारण वर्ष 2020 में भारत में चाय उत्पादन में गिरावट कितनी आई है? तो 9.7% भारत के जो चाय का उत्पादन होता है तो 9.7% उसमें गिरावट दिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीआरडीओ की स्थापना 1958 में की गई थी। देश की पहली एयर टैक्सी सेवा हाल ही में कहाँ शुरू की गई है? तो ये हिसार से चंडीगढ़, हरियाणा के हिसार और हरियाणा की राजधानी पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ तक पहली एयर टैक्सी सेवा की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? भारत का 7वां स्थान है वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, यह कहाँ स्थित है? ये हाल ही में भी चर्चा में रही थी माउंट मेरापी ज्वालामुखी, तो ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पर स्थित है? ये इंडोनेशिया में स्थित है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने किस शब्द को वर्ष 2020 का ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द घोषित किया है? तो 2020 का ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द कौन सा है? आत्मनिर्भरता। भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये तो एसएससी और रेलवे के लिए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा सड़क मार्ग वाह ब्रिज हाल ही में चर्चा में रहा, तो ये कहाँ बनाया गया है? तो ये मेघालय में राज्य में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। किस राज्य में वार्षिक तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया गया है? तो ये उड़ीसा राज्य में वार्षिक तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बूटा सिंह का निधन हो गया, वे क्या थे या उनका संबंधित क्षेत्र कौन सा था? तो ये राजनेता थे। हाल ही में भाई पद्म पुरस्कार, पद्म विभूषण, पद्म आभूषण दिए गए हैं। तो हम अभी तो फिलहाल ये क्वेश्चन कर लेते हैं, बाकी इसकी हम डिटेल से वीडियो बना देंगे, तो प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। वर्ष 2021 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया है? तो 119 लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया है। और वर्ष 2021 में पद्म विभूषण 7 लोगों को दिया गया है। वह संख्या भी पूछी जा सकती है इनकी। तो वर्ष 2021 में पद्म भूषण 10 लोगों को और पद्म श्री अवार्ड 102 लोगों को दिया गया है। यानी कि टोटल जो पद्म पुरस्कार हैं कितने हैं? 119 लोगों को दिया गया है। ठीक है, अगर इसमें पद्म विभूषण की बात करें तो 7 लोगों को, पद्म भूषण 10 लोगों को और पद्म श्री 102 लोगों को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने वर्ष 2021 में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया है? तो ये शिंजो आबे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री जापान के, तो इनको ये पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदुला सिन्हा जो गोवा की पहली महिला राज्यपाल
हैं उन्हें वर्ष 2021 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मृदुला सिन्हा जो गोवा की पहली राज्यपाल हैं तो उनको पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पी अनीता का संबंध किस खेल से है जिन्हें हाल ही में पद्म श्री से सम्मानित किया गया है? तो इनका पी अनीता का संबंध हो गया बास्केटबॉल खेल से संबंधित है जिनको पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो सो गाइज ये जनवरी के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन थे। प्लीज़ इनके नोट्स बनाकर चलिए, आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एग्ज़ाम डेट घोषित हो ही चुकी है हरियाणा पुलिस सब इंस्पेक्टर कांस्टेबल की 7 अगस्त और 8 अगस्त। तो अभी एक महीना भी, कम से कम एक महीना यही लगा लो, तो इसलिए अपने तैयारी करते चलें और नोट्स बनाते चलें। थैंक यू गाइज़।